ड्राई स्किन से परेशान? मैं केला हूँ, मुझे मैश करो, दूध शहद मिलाओ, चेहरे पे लगाओ, स्किन हाइड्रेट होगी, इंस्टेंट ग्लो आएगा। टैन हटाना है, ग्लो पाना है? मैं कॉफी हूँ, स्क्रब बनाकर लगाओ, टैन हटेगा, रंग निखरेगा, ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ेगा। स्किन साफ और ब्राइट चाहिए? मैं दूध हूँ, रोज मुझसे चेहरा साफ करो, गंदगी हटेगी, निखार बढ़ेगा, डार्क सर्कल्स हल्के होंगे। स्किन केयर के लिए बार बार पार्लर नहीं, किचन में जाने की जरूरत है। ऐसी और ब्यूटी टिप्स के लिए हमें फॉलो करें